पोल्ट्री फार्मिंग यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, हमने 200 बर्ड छोड़ के सारा 2 किलो 200 ग्राम के एवरेज वेट पे बेच दिया था। 200 मुर्गे हमारे 48 दिन के हो गए हैं, जिनका एवरेज वेट 4 किलो के ऊपर का हो। हमने इसको 6 किलो 200 ग्राम पर बर्ड फीड खिलाया है। अब इसको 95 रुपये पर किलो भाव से बेचने जा रहा हूँ। इसमें मुझे 90 से 100 रुपये पर बर्ड बचेगा। पोल्ट्री फार्मिंग से रिलेटेड और भी ऐसे इंटरेस्टिंग और नॉलेजेबल वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।